जिन लोगों को बर्पिंग बार बार डकार आती है, भूख नहीं लगती, खाना खाने का मन नहीं करता, इंडाइजेशन रहता है, गैस बनती, एसिडिटी की प्रॉब्लम है, जिनको कॉन्स्टिपेशन है, नींद नहीं आती और जोड़ों में खटखट की आवाज आती है, होम रेमेडी आप 1 चम्मच अजवाइन ले लीजिए, 1 चम्मच जीरा और 1 चम्मच सौंफ और आधा चम्मच आपको काला जीरा लेना है। इन सभी को अच्छे से रोस्ट कर लीजिए। रोस्ट करने के बाद इनको पीस लीजिए। फिर इसमें आधा चम्मच आपको काला नमक मिक्स करना है। इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और एक एयर टाइट कंटेनर में रख लीजिए। जब भी आपको बार बार डकार आना या फिर कॉन्स्टिपेशन या एसिडिटी की प्रॉब्लम हो तो आप इसका यूज़ करें।